क्लास डी 300 जो नया बोर्ड का पिक्चर आपको डाले थे ये यूट्यूब पे, उसका आज हम टेस्टिंग वीडियो देंगे। इसको चलाने के लिए एक बास टेबल यूज़ किए हैं 4 ट्रांजिस्टर वाला। इसका क्वालिटी ज़बरदस्त क्वालिटी है, इसका ट्रेवल बेस बहुत बढ़िया है। इसके साथ ही ये पावर सप्लाई, इसके साथ आप 1808 का रेगुलेटिंग सप्लाई आपको मिल जाएगा बेस टेबल को चलाने के लिए। और है आपके पास ये फैन चलाने के लिए कनेक्शन है, आपको यूएसबी चलाने के लिए भी कनेक्शन किया हुआ है। थोड़ा नॉइज़ आ रहा है, ये पूरा ओपन चल रहा हो उसके लिए नॉइज़ आ रहा है, ठीक है। आपको थोड़ा इसका साउंड सुनाते हैं। उसके पहले आपको बोलते ये वाला जो पीसीबी है या सर्किट आपको दोनों ही मिलेंगे। पीसीबी चाहिए तो पीसीबी मिलेगा, सर्किट कंप्लीट चाहिए तो वो भी मिलेगा, ठीक है। तो आपको इसका साउंड क्वालिटी चेक करके सुनाते हैं जो कैसा ही चलता है। बहुत बढ़िया साउंड क्वालिटी है। इसका प्रेशर भी बहुत ज़्यादा है, देखने में इतना छोटा सा बोर्ड लेकिन इसका पावर बहुत ज़्यादा है। दो 12 इंच 400 वाट का स्पीकर चल रहा है ऐसे, ठीक है। तो आप हम वीडियो से ख़त्म करते हैं। आपको चाहिए तो हमको व्हाट्सअप करेंगे, नंबर दिया हुआ है यूट्यूब पे। थैंक यू।